Hi guys, welcome back to my channel. So in this video, I would like to mention that EPO Maker has sponsored this video. तो उनकी तरफ से मुझे एक प्रोडक्ट आया है वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड. द मॉडल इज QK81. तो लेट्स फाइंड आउट कि इस वीडियो में इस कीबोर्ड के अंदर ऐसा क्या है एंड लेट्स बिगिन विद द अनबॉक्सिंग. सो यस, दिस इज द प्रोडक्ट. लेट्स ओपन इट. तो यार इनकी पैकेजिंग थी ना बहुत ही बढ़िया थी. मतलब लिटरली इतने सारे बबल रैप्स थे एंड अब भी इतने बचे थे. तो मैंने कहा नहीं, बाकी मैं वीडियो में डाल दूँगा. ओके, तो यार इनके बॉक्स की क्वालिटी देखना. QK81 फ्रॉम EPO मेकर. भाई डिज़ाइन मतलब सॉलिड है यार. ये इसका बैक है. देन ये इसका कीबोर्ड का लेआउट बना रखा है इन्होंने. ये बेसिकली एक 75% का कीबोर्ड है जो कि 81 कीज़ के साथ आता है. ठीक है, विद वन वॉल्यूम नॉब. एंड लेट्स चेक आउट, ओपन इट आउट. सो या ओके भाई, मतलब बहुत सही पैकेजिंग है यार. ओके, सो द बिल्ड क्वालिटी इज लिटरली मतलब बहुत ही सही है. मैं कुछ कंप्लेंट नहीं करूँगा इसके बिल्ड क्वालिटी को लेके. ये इसका यूज़र मैनुअल है. ठीक है. देन QK81 75% हॉट स्वैपेबल गैस्केट ट्राई मोड. ट्राई मोड क्या है? बेसिकली ये 3 डिवाइसेस से कनेक्ट हो सकता है 3 तरह से. जैसे कि एक ये ब्लूटूथ, एक USB एंड थर्ड वन इज़ जो ये डोंगल प्रोवाइड करते हैं 2.4 GHz वाला. ठीक है. इसके नीचे कुछ इसकी एक्सेसरीज मिलती हैं. So this is the USB to C cable which is 1.8 meters long. ठीक है. Then कुछ इनके कीज़ मिलती हैं मुझे क्योंकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है तो उन्होंने 3 कीज़ हमें एक्स्ट्रा दिए हैं. एंड एक की पुलर एंड की स्विच. ठीक है. तो ओह माय गॉड, दिस इज़ इनसेन ब्रो. This keyboard feels premium. मतलब this is the plastic build basically, but the keyboard is too premium. भाई इसका वॉल्यूम नॉब जो है ना बहुत ही बड़ा है. मतलब easily I can rotate it with my single finger. ये इस कीबोर्ड की साउंड है. ये बेसिकली म्यूट, अनम्यूट एंड वॉल्यूम नॉब. तो यार इस कीबोर्ड के अगर पीछे बात करते हैं तो इसमें 2 स्टैंड्स का सपोर्ट मिलता है, यानी कि दिस वन एंड दिस वन. तो हाँ, इसके पीछे रबर की हमें वो भी मिलती है ताकि ये फिसले ना कीबोर्ड. देन अगर इसके USB डोंगल की बात करें तो वो इधर प्लेस करा हुआ हमें मिलता है. यप, दिस इज़ द रिसीवर जो कि मैं अपने PC में लगाऊंगा एंड इट स्टार्ट वर्किंग. तो या अब बात करते हैं इसके टॉप व्यू की. तो यहाँ हमें मिलता है, लेट मी फोकस, इसमें मिलता है मैक और विंडोज़ का सपोर्ट, यानी एक टॉगल बटन है. देन 3 टॉगल बटन, 2.4 GHz, USB एंड ब्लूटूथ एंड एक टाइप C, जो कि हम इसमें इसको वायर्ड भी यूज़ कर सकते हैं एंड वायरलेस भी, हमें जिस वे में इसे यूज़ करना है. सो नाउ लेट्स रिमूव दिस कीबोर्ड एंड ट्राई आउट दिस वन. तो यप, दिस कीबोर्ड फिट्स परफेक्टली. यार ये ना बहुत ही सही कीबोर्ड है. मतलब छोटा है एंड मेरे को माउस यूज़ करने की भी काफ़ी इनफ स्पेस मिल जाएगी अपने डेस्कटॉप के लिए. तो या लेट्स प्लग इट इन. सो हियर इज़ द USB टाइप C एंड दिस इज़ हाउ इट्स वर्किंग. एंड या इसकी कीज़ की RGB अगर मैं आपको दिखाऊं तो बहुत ही सही है. देन अब बात करते हैं, ये स्टार्ट हो गया है या इट्स वर्किंग. तो सो अभी के लिए ना मैंने इसे इसके रिसीवर के साथ कनेक्ट कर दिया जो कि मेरे PC में लग गया है. एंड अभी आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे लिखा आ रहा है 2.4 GHz वाला रिसीवर का टॉगल बटन ऑन है. ठीक है. यार इसमें ना बहुत सारे प्रीसेट्स आते हैं
प्रीसेट्स आते हैं बेसिकली फॉर ब्राइटनेस कंट्रोल करने के लिए, इसकी लाइटिंग इफेक्ट्स कंट्रोल करने के लिए। जैसे कि अगर आप फंक्शन की प्लस स्लैश दबाएंगे तो उससे चेंज होंगे सारे प्रीसेट्स, ठीक है। अगर आप फंक्शन की प्लस बैक स्पेस दबाएंगे तो उससे लाइट बंद हो जाएगी। ये फंक्शन की का बेसिकली बताता है कि यस हमारी फंक्शन की एनेबल है अभी, ठीक है। बैक स्पेस से मैंने ऑन कर दी, इससे मैं दोबारा लाइट चेंज करूँगा। इससे हम लाइट की इफ़ेक्ट्स चेंज कर सकते हैं और ज़्यादा। देन ब्राइटनेस कंट्रोल के लिए ये बिल्कुल बंद हो चुकी है, अगर मैं इसे दबाता जाऊँगा तो ये ऑन होती जाएगी एंड ये फुल है, ठीक है। सो येस, लेट्स टॉक अबाउट द बैटरी। तो इसमें मिलती है हमें 4000 mAh की बैटरी, जो कि यहाँ मेंशन्ड है, एंड ये हमें बैकअप दे देगा अराउंड 260 आवर्स का, अगर ये जो हमारी RGB है ये अगर बंद है तो, ठीक है। अगर ये ऑन होगी तो ये हमें दे देगा अराउंड 11.5 घंटे का बैकअप, यानी अराउंड 12 आवर्स। तो येस, इसको आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर इसको आप USB टाइप C के थ्रू यूज़ करेंगे तो ये जितना मर्जी आप चलाओ, इसमें कोई बैटरी का इशू नहीं आएगा। तो जो ये कीबोर्ड है ना यार, ये ऑलरेडी है ना बहुत ही लाइट वेट है एंड बहुत ही कॉम्पैक्ट है, जो कि ये ऑलरेडी 75%, यानी जो इसका नमपैड वाली कीज़ हैं वो ऑलरेडी इसमें अवेलेबल नहीं है। तो हाँ, ये अपने हिसाब से अपने साइज़ को लेके बहुत ही परफेक्ट फिट करता है। एंड अभी बात करते हैं इसके ना वॉल्यूम नॉब के बारे में, जो कि ये इसका वॉल्यूम नॉब है। अगर मैं इसकी आपको आवाज़ सुनाऊँ तो यस, म्यूट, अनम्यूट एंड वॉल्यूम इंक्रीज़ करने के लिए। तो हाँ, इसमें कोई ऐसा फीडबैक नहीं है, बट हाँ ये टैक्टाइल बटन है। देन लेट्स टॉक अबाउट द इसमें बैटरी। अगर मैं आपको ना बैटरी इंडिकेशन के बारे में बताऊँ तो वो आता है फंक्शन प्लस एंटर से। देखो, फंक्शन प्लस एंटर आप प्रेस करोगे तो यानी अभी ये 9 तक चल रही है, फ्रॉम 1 to 9, यानी ये 90% है। अगर इसकी बैटरी कम होगी ना तो ये 70 पे आ जाएगा, 7 पे आ जाएगी लाइन, 50 पे आ जाएगा, यानी 5 पे चलेगी। तो हाँ, इससे हम इसकी इंडिकेटर भी चेक कर सकते हैं बैटरी का। एंड अभी बात करते हैं इसके साउंड के बारे में। साउंड मैंने आपको इसके दिखा दिया है कि ये बहुत ही प्रीमियम साउंड है इसकी, कोई ऐसी अजीब सी साउंड नहीं है कि ये देखो, एंड यस दिस इज ना प्योर मैकेनिकल कीबोर्ड। इसमें 3 पिन 5 पिन आप सारी कीज इंसर्ट कर सकते हैं, कोई भी तरह की। तो हाँ, EPO मेकर ने अपनी खुद की कीज़ भी दी हैं। इस EPO मेकर ने हमें 3 इसकी जो टैक्टाइल बटन हैं साथ में दिए हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि हाउ डज दे लुक। सो दीज आर द mechanical switches. So yes, let's talk about the latency of this keyboard. तो इस कीबोर्ड में ना अगर हम इसे वायर्ड मोड में यूज़ करेंगे, यानी टाइप C के साथ, तो इसमें मिलेगी हमें 3 मिलीसेकंड की लेटेंसी। एंड अगर हम इसे इसके USB रिसीवर के साथ करेंगे तो 5 मिलीसेकंड्स की लेटेंसी मिलेगी। एंड अगर इसे हम ब्लूटूथ जो PC में कनेक्टेड होता है बेसिकली, तो उससे मिलेगी हमें इसकी 15 मिलीसेकंड्स की, जो कि आई गेस थोड़ी ज़्यादा है एज कम्पेयर टू इसके वायर्ड मोड एंड 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले डोंगल से। तो हाँ, लेटेंसी क्या होता है? बेसिकली लेटेंसी ये होता है कि जब मैं यहाँ पे कुछ इनपुट दे रहा हूँ, वो मेरे कंप्यूटर में कितने सेकंड्स में पहुँच रहा है। तो 3 मिलीसेकंड्स का मतलब है वायर्ड मोड में कि वो 3 मिलीसेकंड्स डिले है। अगर मैं यहाँ पे एंटर दबा रहा हूँ तो वहाँ पे एंटर 3 मिलीसेकंड्स बाद रजिस्टर होगा। तो हाँ, ये इसका एक प्लस पॉइंट है एंड नेगेटिव भी कह सकते हो। नेगेटिव फॉर ब्लूटूथ एंड प्लस पॉइंट फॉर द वायर्ड। इसके इस कीबोर्ड के अगर वेट की बात करें तो 860 ग्राम्स, यानी अंडर 1 किलो, बहुत ही सही है। 1 किलो भी क्यों है यार, इसमें ना 4000 mAh की बैटरी है, तो इसकी वजह से इसका जो वेट है थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। बाकी ये हमारे लिए अच्छा ऑप्शन है कि अगर इसमें बैटरी बैकअप है तो हम इसको वायर्ड भी यूज़ कर सकते हैं एंड वायरलेस भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस कीबोर्ड में ना हमें 2 स्विच के ऑप्शंस मिलते हैं, एक वेस्टेरिया लीनियर स्विच एंड सेकंड वन इज फ्लेमिंगो स्विच। तो जो मेरे पास है वो है वेस्टेरिया लीनियर स्विच। तो यस, इसकी साउंड क्वालिटी मैंने आपको सुना दी है, बहुत ही सही परफॉर्म करते हैं ये। लेट्स टॉक अबाउट सम मोर फीचर्स। इसमें हमें क्या क्या मिलता है? इसमें ना बेसिकली ये हॉट स्वैपेबल कीबोर्ड है पूरा। हम इसकी जो कीज़ है वो सब हम की टैब जो इसने पुलर दिया है उससे निकाल के हम इसके स्विचेस चेंज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इन्होंने हमें ये वाले स्विचेस दिए हैं, बट हम इसमें 3 पिन एंड 5 पिन वाले भी इंसर्ट कर सकते हैं।
जो कि इसमें प्रॉपरली वर्क करेंगे, ठीक है। देन सेकेंडली टॉक अबाउट, इसमें ना एक सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिलता है VIA। सो दिस वन इज द सॉफ्टवेयर VIA। मेरे को अभी ये कीबोर्ड ना कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, इसमें JSON फाइल इसमें इनपुट करके मैं आपको लेटर ऑन वीडियो में दिखाता हूँ। इस कीबोर्ड में ना हमें पर की RGB का भी ऑप्शन मिलता है, यानी अगर हम कोई एक की दबाएंगे तो वो एक की का RGB भी वर्क करेगा। वो हमें इसके फंक्शन कीज प्लस स्लैश से हम चेंज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे प्रीसेट्स मिलते हैं, तो येस दीज आर सम प्रीसेट्स। एंड अभी बात करते हैं इसकी ना साउंड के बारे में। जैसे मैंने आपको ठक ठक सुना दिया है, अब वो इतनी परफेक्ट साउंड कैसे है, क्योंकि ना इसमें इस कीबोर्ड में 5 लेयर्स की ना डैम्पिंग की गई है, यानी इसमें फोम वगैरह एंड जो इसकी कीज़ है ना वो ल्यूब्रिकेटेड हैं, यानी उनमें ऑयलिंग वगैरह आप कुछ कह सकते हो, जो कि कीबोर्ड के लिए यूज़ किया जाता है इसकी साउंड को और इन्हांस करने के लिए। जो ठक ठक वाली साउंड है वो और अच्छे से आती है, एंड ये साउंड ना मेरे पास मेरा क्रियो का कीबोर्ड है उससे कहीं गुना ज़्यादा अच्छी है। तो हाँ, ये इसका एक प्लस पॉइंट है। एंड मैकेनिकल कीबोर्ड में यार बेसिकली हम क्या देखते हैं, इसकी साउंड हो गई, इसकी टेक्टाइल साउंड जो है बहुत परफेक्ट है। देन इसकी कॉम्पैक्टनेस, जो कि मुझे कोई इशू नहीं है, बट काफ़ी गेमर्स, काफ़ी लोग हैं जिनको छोटे साइज़ के कीबोर्ड्स बहुत परफेक्ट लगते हैं, तो उनके लिए येस ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो अभी बात करें इसके ना कलर ऑप्शंस के बारे में, तो मैं वेबसाइट पे देख रहा था, इसमें हमें मिलते हैं 2 कलर ऑप्शंस, यानी एक है वाइट पिंक जो कि ये रहा आपके सामने, एंड दूसरा ऑप्शन मिलता है इसमें हमें ब्लैक एंड ग्रीन का, यानी जो ये वाइट एरिया इसमें आप देख रहे हो ना, ये सारा ब्लैक होगा एंड ये होंगे ग्रीन, जो इसमें पिंक स्विचेस है ये होंगे ग्रीन कलर के, ठीक है। तो हाँ, ये बहुत ही सही कीबोर्ड लगा मुझे। सो या लेट्स रैप आउट दिस वीडियो। एंड मैंने इसमें आपको QK81 के बारे में सब कुछ बता दिया है, इसके कीज़ के बारे में, इसके प्रीमियम लुक एंड फील के बारे में, इसके कलर्स के बारे में, एंड इसके जो कीज़ हैं वो हॉट स्वैपेबल हैं, वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है। थैंक्स टू द EPO मेकर फॉर सेंडिंग आउट दिस प्रोडक्ट। Hope you found it helpful. Thanks for watching till end. Bye bye.